योगी जी आपके फरमाइश पर बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी सुनना है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए सुनाते हैं। योगी जी आप क्या कर रहे हैं? आपका मोबाइल फ़ोन लगातार बज रहा है। लगता है कोई आपसे बात करना चाहता है। अगर आप ध्यान योग कर रहे हैं तो थोड़ा सा समय निकाल करके बात कर ले। योगी जी प्लीज़ जल्दी से फ़ोन उठाकर बात कर लें।